चलो दोस्तों, आज देखते हैं किस देश का कैंडी सबसे अच्छा है। इस लड़के को सबसे पहले पाकिस्तान का कैंडी दिया जाता है। जब इसे चबाया तो कैंडी बहुत ही तित्ता था। अब ये लड़की जापान का कैंडी लेती है और जब इसे चबाया तो ये भी बहुत तित्ता था। अब बारी है इंडिया का कैंडी। दोस्तों, आप लोग सच में माँ से प्यार करते हैं तो लाइक सब्सक्राइब करके साबित करो और कमेंट में माँ लिखो। दोस्तों, जब ये लड़का इंडिया का कैंडी को चबाया तो ये बहुत ही मीठा